जो हम मैंगो जूस बाज़ार से लेकर आते हैं, चलिए आज उससे घर पर बनाते हैं। तो यहाँ पर सारे आम का पल्प निकाल लेंगे और सारे पल्प को एक जार में डालेंगे और उसमें डालेंगे पानी 2 गिलास और डालेंगे उसमें स्वादानुसार चीनी लगभग 5 से 6 चम्मच। पानी भी हमने ठंडा ही यूज किया है और इसमें डाल देंगे आइस क्यूब और बस खूब बढ़िया से इसको पीस लेना है। और पीसने के बाद आप चाहें तो इसको छान कर यूज कर सकते हैं, आप चाहें तो ऐसे भी यूज कर सकते हैं। और बस 2 गिलास लेंगे और उसमें डालेंगे आइस क्यूब और सारे जूस को इसमें ठंडा ठंडा ही सर्व करेंगे। और इसका टेस्ट भी बिल्कुल मार्केट के मैंगो जूस की तरह लगता है।